सो गाइस ये है धान काटने वाली मशीन, देख सकते हो। पहले सिर्फ गेहूं काटने वाली आती थी, अब धान काटने वाली भी आती है। और कुछ इस तरह से ये धान को काटती है। ये देख सकते हो। ये सब सिर्फ हमें गांव में ही देखने को मिल सकता है। तो ये होती है विलेज लाइफ। ये देख सकते हो, बहुत सारा धान काट के गिरा चुकी है ये। और इस तरह से इसमें पीछे से भूसा जैसा गिरता जाता है और आगे से धान जो होता है वो कलेक्ट होता जाता है एक। और ये है जूमिंग पावर ऑफ आईफोन 16 प्रो मैक्स की, जिसकी वजह से हम करीब 200-400 मीटर दूर से ही इतनी क्लियर वीडियो बना सकते हैं। देख सकते हो। गाइस कुछ तरह से ये काटी जाती है धान की खेती, राइस। और ये है 15x जूम था। ये जो है 15x जूम है आईफोन 16 प्रो मैक्स का। तो बस ये चेक करना था मुझे।